अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं साजिद इकबाल और आपको खुशामदीद कहता हूं परफेक्ट क्योर उर्दू में। और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन पे क्लिक कर लें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। आज जो वीडियो हम बनाने वाले हैं ये है जी हिचकी से मुतल्लिक। हिचकी एक ऐसी बीमारी है कि लग जाए तो बाज़ औक़ात ये कई कई दिन तक नहीं जाती। ये नफसियाती मसले से भी हो सकती है और मैदे की ख़राबी की वजह से भी हिचकी लग जाती है। एकदम से बैठ जाने से, खड़े खड़े चलते चलते अगर आप चल रहे हैं और एकदम से बैठ जाएं तो भी हिचकी लग जाती है। तो इन तमाम वजूहात की वजह से अगर आपको हिचकी लग गई है और नहीं जा रही तो इसके लिए ये रेमेडी आपकी खिदमत में हाजिर है। इसे इस्तेमाल कीजिए और हिचकी को दूर भगाइए। इस रेमेडी को बनाने के लिए आपको किन किन चीज़ों की ज़रूरत है ये मैं बता देता हूँ। ये मेरे पास है जी मक्खन, ताज़ा निकला हुआ मक्खन, और दूसरी चीज़ मेरे पास है जी कलौंजी। इस रेमेडी को आपने बनाना कैसे है, आपको सिर्फ ये दो इंग्रेडिएंट्स दरकार हैं। तो आपने करना ये है, आपने पहले थोड़ा सा कलौंजी को पाउडर बना लेना है। ये हमने कलौंजी का पाउडर बना लिया जितनी हमें ज़रूरत थी। हमने लेना है जनाब 12 ग्राम हम लेंगे मक्खन और 3 ग्राम लेंगे हम कलौंजी। दोबारा से बता दूं, 12 ग्राम मक्खन में हमने 3 ग्राम कलौंजी ऐड करनी है। या इसको यूँ कहें, एक पूरा चम्मच हम अगर मक्खन का ले रहे हैं तो एक चौथाई चम्मच हमने कलौंजी का इसमें ऐड करना है। तो इस रेमेडी को बनाना नहायत ही आसान है। आपने जस्ट इसके अंदर मक्खन के अंदर ये कलौंजी को ऐड कर देना है और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये मैं आपके सामने अच्छी तरह से मिक्स कर लेता हूँ मक्खन के अंदर कलौंजी को। तो ये एक पेस्ट बन जाएगा थिक सा। ये देखिए जनाब, बहुत खूबसूरत सा टेस्ट इसका आएगा और बहुत खूबसूरत इसका कलर बनेगा। ये जो मिक्स हो गया है, ये हमने कलौंजी को मिक्स कर दिया। 3 ग्राम कलौंजी को हमने मिक्स किया है 12 ग्राम जो मक्खन के अंदर। अब आपने करना ये है, जब आपको हिचकी लग जाए तो आपने इस पेस्ट को लेना है उंगली से और थोड़ा थोड़ा चाट लेना है। कब तक चाटते रहना, जब तक आपकी हिचकी बंद ना हो जाए। और आप 2 से 3 दफ़ा ही इस्तेमाल करेंगे तो आपकी जो हिचकी है वो ख़त्म हो जाएगी। तो मैं ये उम्मीद करता हूँ आज की ये सिंपल और सादा सी रेमेडी आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेमेडी के साथ। अस्सलाम वालेकुम।